दो बेवड़ी बिल्लियां, चुन्नी और मुन्नी। एक गांव में चुन्नी और मुन्नी नाम की दो बिल्लियां रहती थीं। मगर ये आम बिल्लियां नहीं थीं। इन्हें दूध नहीं, दारू पसंद थी। जब भी कहीं शराब की बोतल दिखती, दोनों उसे चुराने की कोशिश करती। एक दिन वे एक ढाबे के पास पहुंची। वहां एक आदमी बोतल रखकर खाना खा रहा था। चुन्नी बोली, मुन्नी, ये बोतल हमारी होनी चाहिए। मुन्नी झट से उछली और बोतल गिरा दी। दोनों बिल्लियां जमीन पर गिरी शराब चाटने लगीं। थोड़ी ही देर में दोनों झूमने लगीं। अरे चुन्नी, तू दो क्यों दिख रही है? चुन्नी हंसी, मुन्नी, मैं तो तुझे तीन देख रही हूं। थोड़ी देर में दोनों लड़खड़ाने लगीं और धड़ाम एक गड्ढे में गिर गईं। सुबह जब होश आया तो सिर दर्द से फटा जा रहा था। मुन्नी बोली, चुन्नी, अब से दारू बंद। चुन्नी सहमत हुई। हाँ, कल से फिर से दूध पर लौटेंगे। सीख, ज्यादा दारू पीने से बिल्लियां भी गड्ढे में गिर जाती हैं।